हाँ। क्या आपको कोविड इन्फेक्शन हुआ है या और कोई लंग इन्फेक्शन और बहुत सारी खांसी है और कफ जमा है फेफड़ों के अंदर और आप निकाल नहीं पा रहे हैं? तो ये वीडियो आप जरूर देखिए। मैं डॉक्टर सारिका कटकुरी, फिजियोथेरेपिस्ट, मुंबई में प्रैक्टिस करती हूँ। अक्सर हम देखते हैं कि कोविड इन्फेक्शन या और कोई लंग इन्फेक्शन के बाद फेफड़ों में बहुत सारा कफ जमा हो जाता है, जिसे बलगम कहते हैं, और उसे बाहर निकलना बहुत जरूरी है क्योंकि वो इन्फेक्टेड म्यूकस होता है। साथ ही में जब कफ बाहर निकलता है तभी आपके एयरवेज भी क्लियर हो जाते हैं, जिससे ब्रीदिंग करना, सांस लेने में बहुत आसानी महसूस होती है। कफ निकालने के लिए बहुत सारे टेक्निक्स हैं जो फिजियोथेरेपिस्ट यूज करते हैं। उसमें से आज हम एक टेक्निक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है एक्टिव साइकिल ऑफ ब्रीदिंग टेक्निक्स। ये टेक्निक आप खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी ये टेक्निक के 3 फेजेस हैं। फर्स्ट फेज है ब्रीदिंग कंट्रोल। ब्रीदिंग कंट्रोल में आपको रिलैक्स्ड ब्रीदिंग करना है, आराम से सांस लेना है कुछ 20 से 30 सेकंड के लिए। ये किस तरह से करना है देख लीजिए। आपका एक हाथ पेट के ऊपर रखना है और सांस लेते वक्त आपको पेट फुलाना है और छोड़ते वक्त पेट अंदर जाएगा। सांस छोड़ते वक्त आप मुंह से छोड़ सकते हैं, जैसे मुंह खुला रख के, या फिर फूंक मार के, जो आपको कन्वीनियंट है। और इम्पॉर्टेंट चीज ये है कि आप अपने पेट को फुलाएं। तो देखिए कैसे करना है। पेट को फुलाना जरूरी है, आपके चेस्ट को ज्यादा फुलाना नहीं है। ये 20 से 30 सेकंड करने के बाद सेकंड फेज में जाना है। सेकंड फेज का नाम है थोरैसिक एक्सपेंशन। थोरैक्स यानी आपका रिब केज। तो आपको अपने रिब केज को एक्सपैंड करना है कुछ आपके साइड से। ओके, तो साइड में दोनों हाथ रखने हैं और इसमें डीप ब्रीदिंग करना है। जितना हो सके आपको रिब्स को फैलाना है, फुलाना है, और कुछ 3 से 4 सेकंड होल्ड करके मुंह से सांस छोड़नी है। आप ध्यान से देखिए, आपके रिब केज को ब्लो करना है। ये 3 से 4 बार आपको रिपीट करना है। अभी आपको वापस फर्स्ट और सेकंड फेज दोबारा रिपीट करना है और फिर थर्ड फेज में जाना है। थर्ड फेज को फोर्स्ड एक्सपिरेशन या हफिंग कहते हैं। इसमें आपको मुंह खुला रख के जोर से सांस बाहर निकालनी है। जैसे आप इमेजिन करिए कि सामने ग्लास है और आप उसके ऊपर स्टीम तैयार कर रहे हैं। तो पहले आप हाथ पे करिए, एक नॉर्मल सांस लेके, आप इसको थोड़ा फोर्स्ड वे में भी कर सकते हैं। ये करने से आपको खांसी आ सकती है, वो अच्छी बात है। अगर खांसी आती है तो आपको कफ बाहर निकालना है। ओके, तो ये टेक्निक आप घर पे जरूर ट्राई करिए और हमें आपका फीडबैक दीजिए। आपको कोई भी क्वेरी है आप हमसे डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।